सुप्रभात। आज मैं आपके सामने एक कविता प्रस्तुत करने जा रही हूँ जिसका शीर्षक है चिड़िया लाई चाचने। मेरी कविता कुछ इस प्रकार से है। चिड़िया लाई चाचने, दाल बनी फिर चाचने। चिड़िया है मेहनती बड़ी, कटी फिर हरी गदी। पीसी दाल बना बेसन, चिड़िया खुश थी मन ही मन। तभी चिड़ा आया घर में, सूंघा बेसन क्षण भर में। बोला, ओ चिड़िया रानी, मुझे पकौड़ी है खानी। बेसन तुमने पीस लिया, कितना अच्छा काम किया। बनी पकौड़ी छन छन छन, खाए फिर हम दोनों जन। बनी पकौड़ी बैठे फिर खाए दोनों जीवन। चिड़िया लाई चाचने,